सामान्य सभी तरह के मॉडल के लिए प्रोटोकॉल है जो मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूँ जैसे हमने भूमि को तैयार करने के लिए प्रोटोकॉल बताया था कि वो सभी के लिए है केवल लेयर फार्मिंग के स्ट्रक्चर के लिए नहीं है लेकिन हाँ ठीक है जब लेयर फार्मिंग वो ट्रीटमेंट कर लिया क्लीनिंग कर लिया ये कर दिया वो कर दिया फिर स्ट्रक्चर बनाना लेयर फार्मिंग का थोड़ा अलग होता है जैसे कल आपको समझाया कि उसमें प्रॉपर लेआउटिंग करना, तो करना होता है नापतौल करना होता है प्रॉपर सिमेट्री बिठानी होती है तो ऐसे ही जो है ना ये बीजों के साथ में भी सेम प्रोटोकॉल होता है चाहे आप इन बीजों को कोई भी मॉडल में लगाओ या तो फिर ठीक है आप अपने बगीचे के बीच में ऑर्चर्ड में लगा रहे हैं कोई भी सीड तो उनके लिए भी सेम प्रोटोकॉल होगा जो अभी हम आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं ठीक है नॉट अ केवल मल्टी लेयर फार्म ठीक है सो ये कॉमन प्रोटोकॉल है देखो बीजों को एक बात हमेशा कॉमन याद रखो आपको देसी बीज ही इस्तेमाल करना चाहिए पहली बात तो ये है अब देसी बीज इस्तेमाल क्यों करना चाहिए उसका साइंटिफिक कारण ये है क्योंकि देसी बीजों में जो क्वालिटी होती है जो गुण होते हैं वो ओरिजिनल गुण होते हैं है ना ओरिजिनल उनके जो प्रॉपर्टीज होती हैं वो ओरिजिनल प्रॉपर्टीज़ होती हैं डब्ल्यू ने मैंने फर्स्ट दिन आपको बताया था ना कि उन्होंने कहा कि टू में हमने अपनी फूड की जो क्वालिटीज़ है या प्रॉपर्टीज़ है उसके अंदर का वो फिफ्टी परसेंट एक दशक में तो कम कर दिया तो ये जो प्रॉपर्टीज़ कम होना देखो सीड्स का ज़्यादा फलना या सीड्स होना ये अलग बात है पर सीड्स के अंदर प्रॉपर्टी होना ये अलग बात है फिर उस फूड में केमिकल होना ये तीसरी अलग बात है तो ये सबको मिक्स मत करना फूड में हम केमिकल खा रहे हैं ये कॉमन बात है ये कॉमन बात है वो एयर के माध्यम से भी ले रहे हैं माइनर सा पॉइजन माइनर सा हम वाटर के माध्यम से भी ले रहे हैं मिल्क के माध्यम से भी ले रहे हैं और फूड के माध्यम से भी ले रहे हैं तो वो केमिकल जा रहा है ये अलग मैटर हो गया पर जो हम ले रहे हैं एक्चुअल फूड जिसमें केमिकल भी है उसकी ओरिजिनल जो गुणवत्ता है या उसकी जो प्रॉपर्टीज़ है जिसमें एलिमेंट होना चाहिए मान के चलो इसमें 10 परसेंट फॉर एग्जांपल फास्फोरस होना चाहिए पाँच परसेंट इसमें गंधक मतलब सल्फर होना चाहिए मैग्नीशियम की मात्रा होना चाहिए आयरन की मात्रा होना चाहिए तो वो हमने फिफ्टी परसेंट कम कर दिया वो बात हो रही है तो ये हाइब्रिड के सीड्स में ऐसा हो गया है पर जो ओरिजिनल सीड्स होते हैं हमारे देसी बीज होते हैं उनमें ये नहीं होता है तो हमेशा आपको कोशिश ये होना चाहिए कोई भी आप क्रॉप लगाओ आप इंडिजीनियस सीड्स का ही क्रॉप लगाओ तो ठीक है हमारे तो पास देखो सभी सीट्स नहीं है कल परसों मैंने बताया था हमने अपना सीट बैंक बनाया पर उसमें सिक्सटी फाइव वेराइटीज हमारे पास हैं केवल है ना जिसमें कुछ वेजिटेबल का है कुछ ग्रेन्स का है कुछ पल्सेस का है तो हाँ उतना मिलेगा जो हमारे पास सीड बैंक में वो सब मिलेगा आपको तो ओरिजिनल सीड्स ही लेना उसका कारण है उनका प्रॉपर्टी पूरा का पूरा रहता है दूसरा उनमें फलने फूलने की कैपेसिटी ज़्यादा होती है हाइब्रिड बीज में हमको लगता है कि ज़्यादा होता है पर हाइब्रिड बीज क्या होते हैं थोड़ा जल्दी फलते हैं जल्दी फ्रूटिंग पे आ जाते हैं नॉर्मली जैसे आप घिया लगाते हैं फॉर एग्जांपल या तो गिलकी या तोरे या लौकी लगाते हैं तो वो नॉर्मल केसेस में फोर्टी फाइव डेज में फल जाएगा अगर हमारे इंडिजीनियस सीड्स का होगा तो सिक्सटी डेज के पहले नहीं फ्रूटिंग आएगा क्योंकि वो अपने नेचर के गुण के आधार पर ही चलेगा

जो फूड खा रहे हैं बेसिकली जो फ्यूल डाल रहे हैं वैसे ही तो हमारा इंजन चलने वाला है ना तो हम फ्यूल भी तो यही सब डाल रहे हैं ना हम रसायन युक्त तो फ्यूल डाल रहे हैं हम कम प्रॉपर्टीज वाला फ्यूल डाल रहे हैं हम जल्दी उगने वाला और जल्दी खत्म होने वाला फ्यूल डाल रहे हैं तो हमारी बॉडी भी तो जल्दी

देखो देसी बीजों को उठा के देसी बीज देना ये बहुत अलग प्रोसेस हो गया इसमें भी आप क्लियर कर लो अपने आप को कहीं से भी तो देसी बीज मिलना और लगाना ये ऐसे नहीं करना नहीं तो क्या होगा आपने परसों किसी ने बोला था कि उनका प्रोडक्शन कम आता है नहीं यहाँ नहीं किसी कहीं और जगह बोला था किसी ने तो क्या होता है कि जो प्रोडक्शन कम आने की जो बात होती है हम इन बीजों में सिलेक्शन नहीं कर पाते इसलिए प्रोडक्शन कम आता अब मैं एग्जाम्पल से समझाता हूँ इस क्लास में मान के चलो सौ बच्चे हैं फॉर एग्जाम्पल तो सौ बच्चे तो नाइन्टी परसेंट नहीं लाने वाले ना ये तो कन्फर्म है ना हम सब भी जिस क्लास में पढ़े हैं उस क्लास में कोई तो भी बच्चा बहुत अच्छा था कोई तो थोड़ा कमजोर था कोई ज़्यादा कमजोर था कोई मीडियम था तो क्या होता है अभी वो सारे देसी हैं फॉर एग्जाम्पल समझिए बात को सारे बच्चे देसी हैं और हमने उनको उठा के बीच में ले लिया अब उनमें से दो ही बच्चे थे जो 90 परसेंट वाले मार्क्स के थे बाकी तो सब 60 वाले थे और 40 वाले थे और कुछ तो फेलियर ही थे तो हमने तो सारे सीट्स ले लिए क्योंकि वो सारे देसी थे तो क्या होगा कि जो फेलियर वाले होंगे और जो कम मार्क्स वाले होंगे और जो ज़्यादा मार्क्स वाले तो दो ही थे तो दो को ये नाइन्टी सब गड़बड़ कर देंगे ना अभी इनका बीज मिक्स हो जाएगा तो वो भी सब वैसे ही हो जाएंगे तो क्या होगा प्रोडक्शन कम आ ऐसे होता है तो इसमें विज्ञान लगाना पड़ता है और विज्ञान ये कहता है कि अगर आप 100 बीजों को खेतों में लगा रहे हैं तो उनमें से अगर दो बीज का परफॉर्मेंस अच्छा आ रहा है तो 95 को छोड़ के उन दो को जेनेटिकली लेके उनकी जनरेशन को आगे बढ़ाइए ये होता है सिलेक्शन प्रोसेस तो ये करने के बाद ही हम देसी बीजों को अपने बीज बैंक में रखते हैं ऐसे तो हम हजार रख सकते हैं कोई से भी लेके <laughs> ठीक है पर उनका जेनेटिकली प्योरिटी कैसे होना उस पर ट्रायल करते हैं चार चार पाँच पाँच साल लगते हैं तब जाके कोई बीज फिर हम बीज बैंक में लेके आते हैं और फिर वो आपको देते हैं ताकि उसका जर्मिनेशन प्रॉपर आए उसका परफॉर्मेंस अच्छा आए और प्रोडक्टिविटी अच्छा आए और लंबे समय तक फले और वो सारी प्रॉपर्टीज़ मिले उसमें जो कुदरत ने दी है बीज में ठीक है तो ये बीज एक बहुत बड़ा विज्ञान है तीन तरह के सीड्स होते हैं एक तो देसी बीज जो हमें लगाना चाहिए दूसरा हाइब्रिड बीज और तीसरा जेनेटिकली मॉडिफाइड सीड्स ठीक है तो देसी बीज आपको लगाना ये कंफर्म आप मान लीजिए क्योंकि यही बीज आपके क्लाइमेटिक चेंज मिट्टी पर्यावरण शरीर इन सब के लिए सूट करते हैं हाइब्रिड बीज ना तो क्लाइमेट को सूट कर पा रहे हैं ना तो मिट्टी को सूट कर पा रहे हैं और ना तो हमारी बॉडी को सूट कर पा रहे हैं तो ऐसी व्यवस्था के साथ में काम करने का कोई मतलब नहीं हाँ अगर हमें ये लग रहा है कि देसी बीजों में तो प्रोडक्शन कम आता है तो ये बिल्कुल मन से आप वीट्स निकाल दीजिए ये हमारे मन का वीट्स है केवल क्योंकि इस पे लोगों ने काम नहीं किया मैंने आपको एग्जाम्पल बता दिया कि आप सौ बच्चों को ही उठा के आप सीधा ले लोगे तो निश्चित ही गड़बड़ी होगा लेकिन सिलेक्शन पे जाओगे तो हम देसी बीजों में से ही उन जेनेटिकली प्योरिटी वाले बीजों को कलेक्ट करके उनकी जनरेशन को आगे बढ़ाएं तो निश्चित ही बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आएगा तो ये हमने ये काम किया है आपको भी मैं अभी वक्त मिलता है तो सिलेक्शन प्रोसेस का पूरा स्टेप एक्सप्लेन कर दूंगा तो आप इन बीजों को लेके जाएंगे इन बीजों से फिर खुद बीज आप प्योरिटी वाले खुद से आप अंगले को खुद से बना पाएंगे तो वो प्रोसेस मैं आपको समझा दूंगा पर अभी हम लोग ट्रीटमेंट पे समझ रहे हैं प्रोसेस। तो कोई भी बीज हो तो मैंने बोला कि देसी बीज हो तो बहुत अच्छा है नहीं हो तो हाइब्रिड पे जा सकते हो लेकिन अगर हाइब्रिड ना हो तो जेनेटिकली मॉडिफाइड सीट्स पर कभी नहीं जाने की जरूरत है आपको वो पूरी तरह से बहुत गड़बड़ करने वाली व्यवस्था है तो हम कुछ नहीं करते ठीक है ये जैसे उगते हैं शारीरिक रूप से जो अच्छे होते हैं क्वालिटी बेस्ड होते हैं उनको हम लेके आगे बढ़ाते हैं हाइब्रिड बीजों में हम क्या करते हैं कि जैसे मान के चलो ये धनिया का है इसका पत्ता का साइज बड़ा आ रहा है डंठल ज़्यादा आ रहा पत्ती कम आ रहा है तो अब हमने दिमाग लगाया कि इसकी पत्ती की साइज़ छोटी करनी है मतलब पत्ता छोटा करना है और डंठल का भी साइज़ नहीं आना चाहिए डंठल नहीं आना चाहिए केवल पत्ता पत्ता आना चाहिए तो हमने कोई ऐसी क्रॉप से इसको क्रॉस कराया जिसका पत्ता ही आता है डंठल नहीं आता तो क्या हुआ ये क्रॉस होने के बाद इसमें डंठल ना आने के गुण हट गए और पत्ता आने के गुण आ गए तो ये नया सीड्स बन गया ये हो गया हाइब्रिड लेकिन जेनेटिकली चेंजेस करना उसके अंदर जाके डीएनए को रिफॉर्म करना डीएनए को बदलना ये जीएम जेनेटिकली मॉडिफिकेशन कहलाता है और इसमें हम क्या करते हैं कि इसके पूरे बॉडी के अंदर के स्ट्रक्चर को चेंज कर देते अंदर का स्ट्रक्चर को कैसे चेंज करते हैं जैसे मैं एग्जांपल देता हूं अभी जीएम पैडी बनाया जीएम एम ब्रिंजल बनाया जीएम कॉटन बनाया जो भारत में अभी चल रहा है बहुत अच्छे से और भी, कई भी तो वेजिटेबल के सीड्स से भी चल रहे हैं ठीक है सो उनको ट्रायल का परमिशन है पर वो फिर भी चल रहे हैं तो हमको उसमें क्या करते हैं जैसे पैडी का जो लिया तो पैडी में उन्होंने क्या किया है कि सुअर का जो जीन्स होता है मिल्क वाला उसका डीएनए लेकर इसमें इंजेक्ट किया हुआ है

मतलब कैरेक्टर उसका चेंज हो गया जैसे आ, अगर मान के चलो छिपकली किसी को काटेगी तो पॉइजन रिलीज करेगी या सांप किसी को काटेगा तो पॉइजन रिलीज करेगा तो वो कैरेक्टर प्लांट्स में इंजेक्ट कर दिया कि अगर वो प्लांट को कोई टच करेगा तो वो पॉइजन हो जाएगा तो मर जाएगा वो ठीक है ऐसे ही ये लोग कर रहे हैं बहुत गड़बड़ तो इससे क्या हो रहा है कि लोगों को किसानों को बता रहे हैं कि भाई आप अगर ये ब्रिंजल लगाओगे तो कोई भी तो इंसेक्ट नहीं लगेगा इसमें क्योंकि इंसेक्ट का अगर उसको पत्ती को खाएगा तो वो कीड़ा मर जाएगा पहले तो आपको पेस्टिसाइड नहीं डालना पड़ेगा तो ये करके वो मार्केटिंग में इसको लेके आ रहे हैं पर ये हमारी सेहत के लिए और इन्वायरमेंट के लिए इतना घातक है कि जब आपने इनके जीन्स बदल दिए जब आपने हाइब्रिड खा लिया तो उम्र को कम कर लिया आपने ये प्रमाण आपके सामने है जब हम ये वाला खाएंगे तो पता नहीं हमारे बच्चे कैसे क्योंकि हम चेंज करके ही मॉडिफिकेशन कर रहे हैं ना तो हमारा भी डीएनए चेंज हो जाएगा तो ये तो बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाना ये ध्यान रखना कभी भी आप सीड्स खरीदने जाओगे मजबूरी में अगर हाईब्रिड लेना पड़े तो रैपर के पीछे आप देखिए अगर उस पर ट्रूथफ लेबल लिखा हुआ है T1 लिखा T2 लिखा T3 लिखा तो समझ लेना कि वो वो हाइब्रिड बीज है और अगर वो GMO होगा जेनेटिकली मॉडिफिकेशन होगा तो छोटे छोटे बिल्कुल बारीक अक्षरों में लिखा होगा जी जो आपको देखेगा भी नहीं तो देखना पड़ेगा तो अगर जी लिखा है तो आप वो सीड्स बिल्कुल हाथ मत करेंगे ठीक है थीके? तो ये मैंने आपको सीड्स के बारे में थोड़ा सा बताया तो दी...